फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप अपने फ़ोन से कॉल करते हैं, तो कॉल करते समय आवाज़ नहीं जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप जब भी अपने फ़ोन पे कॉल पे बात करते हैं, तो आवाज़ नहीं जाती है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ये जो फाइल का ऐप होता है ना, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है ऐप्स का, ऐप्स पे टैप करना है। अगले पेज में आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। अब देखिए, इस वाले पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड ये एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है? अब आपको एंड्रॉइड सिस्टम के इस पेज में नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये क्लियर कैच पे टैप करना है, ठीक है? आपका ये कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाता है। अब देखिए, अगला काम करना है क्या, मोबाइल फ़ोन को एक बार ना रीस्टार्ट ज़रूर कर लेना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है, यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है? नीचे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, तो इसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो नीचे की साइड में माइक होता है ना छोटा-सा, उसे आपको माइक को हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल-मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण आवाज़ नहीं जाती है सामने वाले पर्सन को, ठीक है ना? तो ध्यान रखिएगा, मोबाइल फ़ोन के माइक को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो माइक के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं डैमेज हो सकते हैं। फ़ोन का माइक बिल्कुल ही खराब हो सकता है, तो इसलिए आपको हल्के हाथों से साफ करना है माइक को, ठीक है? अगला काम ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है, जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट। फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको जो है इस वाले पेज पे नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है इरेज़ ऑल डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा ना, इसमें आपको इरेज़ डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन से जो आवाज़ नहीं जा रही है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन का डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखना है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे, तो इससे आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी।